अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स कैसे हैं आप लोग। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको हमेशा खुश व आबाद रखे। बर्ड फ्यूजन में खुश आमदीद। आज हम आपको अपने जिस पेयर से मिलवा रहे हैं वो पार्ब्लू है और फिशरी है। ये पार्ब्लू है, मुझे बहुत पसंद है, बहुत खूबसूरत है। ये अपनी अपनी पसंद है, लेकिन मुझे ये बहुत पसंद है। इसमें एक अपनी एक ब्यूटी है। और ये है फिशरी, इसकी एक आँख ख़राब है और ये इनका चिक है जो इन्होंने अभी निकाला है। ये नहीं, ये है इसका चिक। ये तो इसका फादर है, मेल है ये, एंड ये इनका चिक है। पार्ब्लू निकला है माशाल्लाह, बहुत क्यूट है, यंग है, अभी साल पर नहीं आया ये। छोटा है काफ़ी। ये देखें पार्ब्लू की खूबसूरती देखें, इसके विंग्स पे जो शेड है ना वो बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये इनका चिक, ये इन्होंने फर्स्ट ब्रीड की है, ये फर्स्ट ब्रीड का इनका चिक है। और इस ब्रीड में भी काफ़ी नुकसान दिया है इस पेड़ ने मुझे। ये सिर्फ एक ही चिक बचा है, अल्लाह ताला इसको ज़िंदगी अता फरमाए। बाकी से पहले जो चिक्स थे, 2 चिक्स और थे, वो भी अल्लाह को प्यारे हो गए। अभी मैंने इनका सॉफ्ट फूड रखा है, ये सॉफ्ट फूड रखा हुआ है। ये अभी आके खाएंगे, तब तक वीडियो में बना रहे हैं, अब तक ये आके खाएंगे नहीं। हाँ, और ये इनकी मदर हैं, वो लड़ती हैं, तो ये ऊपर ही हैं अभी तक वो। बहुत क्यूट है इनका चिक, बहुत प्यारा है। उम्मीद करते हैं व्यूवर्स आपको ये वीडियो भी अच्छी लगी होगी। अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।